नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो जी एन इलेक्ट्रिकल्स लाइन एक्सपर्ट। आज हम जानेंगे मिक्सर ग्राइंडर का जार का ब्लेड क्यों ऊपर नीचे होते हैं, इनके क्या क्या कारण होते हैं कि ऊपर नीचे के। तो आज हम जानेंगे। देख सकते हो आप, बहुत ही ऊपर नीचे हो रहा है और इसके चारों तरफ लाइनिंग भी हल्का हल्का आया हुआ है। तो सबसे पहले देख सकते हो आप, बहुत ही ऊपर नीचे हो रहा है। तो सबसे पहले हम इसके कपलर को खोलते हैं पीछे की तरफ। देख सकते हो, कपलर को खोल देते हैं। देख सकते हो इसमें पीछे तरफ देख सकते हो, इसमें एक भी वाशर नहीं है। और ऊपर ऊपर भी देख लेते हैं। देख सकते हो ऊपर भी एक भी वाशर नहीं है। हो सकता है चलते चलते घिस गया होगा या टूट गया होगा। देख सकते हो ऊपर भी वाशर नहीं है और नीचे भी वाशर नहीं था। देख सकते हो आप। तो हम सबसे पहले यहाँ से वाशर ले लेते हैं एक डिब्बे से। यहाँ से देख सकते हैं 2-3 वाशर ले लेते हैं। देख सकते हो हम 3 वाशर ले लिए और ज़रूरत पड़ेगा तो और ले लेंगे। तो यहाँ पर हमें यहाँ एक वाशर लगा देते हैं। देख सकते हो। और थोड़ा सा ग्रीस लेते हैं यहाँ से, थोड़ा सा हल्का सा ग्रीस ले लेते हैं ताकि अच्छे से चले। देख सकते हो हल्के से ग्रीस इसके चारों तरफ डाल देते हैं, शाफ्ट की चारों तरफ। हो गए। देख सकते हो ऐसे लगाते हैं फिर ऐसे। देख सकते हो हल्का ऊपर हो गया, इसे यहाँ से अपनी जगह से घिस रहा था। देख सकते हो यहाँ पर लाइनिंग आ गया, हल्का हल्का ऊपर हो गया है, अब नहीं घिसेगा। देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरह से घूम रहा है। देख सकते हो अब इसके पीछे तरफ देखते हैं। देख सकते हो यहाँ पर वाशर डालना है, जितना वाशर लग जाए चूड़ी तक। देख सकते हो चूड़ी तक आ गया है। 2 वाशर की ज़रूरत था इसमें। तो हम उसके बाद कपलर को लगाते हैं। देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से लग गया। यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।